Hello everyone, welcome to ComScholar. This is a continuation video on measures of dispersion. In the last video lecture of this chapter, we have discussed three types of measures of dispersion, that is range, interquartile range and mean deviation. Now let's discuss another type of measures of dispersion, that is standard deviation. I hope all of you have very familiar with this terminology, that is standard deviation, because you have done in 11th standard, 12th standard, and both easy bhi hai, and this is the most widely used to calculate the scatteredness of the observation. Okay, so pehle isko kuch basic samajh lete hain, then we will come to the formulas part. All right, so what is the basic meaning of standard deviation? Standard deviation, basically, the as I told you earlier, that this is the most important and widely measure for these for studying the dispersion, and this is also known as the root mean square deviation. Root mean square deviation. अब basic meaning क्या है? That is standard deviation मतलब measure क्या करता है? This is basically the absolute dispersion or variability होता क्या है? Like suppose if the standard deviation is high, that means the amount of dispersion or the variability is greater, or you can say there is high level of magnitude. Magnitude of deviation of in the observation, and if the standard deviation having small value, which defines that the that there is high degree of uniformity of the observation. Let's take an example. Suppose if you have invested somewhere, suppose in equity market, and suppose you have stock A and stock B, all right. And suppose you have invested for a period of 5 years, and if we see the return of these stocks of the last 5 years, so my example, suppose this is 5%, then 15%, then -40%, then 20%, then 3%, all right. And if we come to the B, that means suppose this is 10%. Then 11%, then 8%, then 4%, then -2%, and this is minus, and suppose this is 18%. All right. अब अगर हम बोलें कि like देखिए इसका standard deviation कुछ और आएगा and इसका standard deviation कुछ और आएगा, but here we actually want to see which observation is high variability किसमें है एंड किस में लो वेरिएबिलिटी है, सो दैट वी कैन लाइक ऑप्ट दैट स्टॉक, सो दैट वी कैन रिलाई. ठीक है, जिसमें देखिए वेरिएबिलिटी कम होगी, यूनिफॉर्मिटी जिसमें, दैट मीन्स इसमें यूनिफॉर्मिटी ज़्यादा है, सो दैट वी कैन रिलाई ऑन दैट पर्टिकुलर स्टॉक. ऑल राइट, तो यहाँ पर स्टैंडर्ड डेविएशन देखिए यहाँ पर हेल्प करता है, सो दैट वी कैन टेक द रियल बेस्ड हम जो है डिसीजन मेकिंग में हेल्प करता है. ऑल राइट, अब now come to the part of that is formula part, how to calculate this standard deviation. First one is that is when deviation taken from actual mean deviations taken from actual mean. पहले इसका फॉर्मूला लिख लेते हैं. फॉर्मूला है दैट इज स्टैंडर्ड डेविएशन इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ सिग्मा एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाय एन.
Now what is x here? Small x is basically is equal to x minus mean. देखिए स्टैंडर्ड डेविएशन क्या कहता है दैट वी ऑलवेज टेक डेविएशन फ्रॉम द एक्चुअल मीन. क्यों? बिकॉज एक्चुअल डेटा और जो एक्चुअल मीन आता है जो इनमें डिफरेंस होता है वो क्या होता है मिनिमम होता है. इसलिए हमेशा डिफरेंस हम इन दोनों में रहते हैं. दैट मीन्स हम सिर्फ एक्चुअल मीन से ही कंपेरिजन करते हैं. ऑल राइट. सो यहाँ पर एक्स स्क्वायर दैट इज द एक्स माइनस मीन और एक्स स्क्वायर दैट इज एक्स माइनस मीन का होल स्क्वायर. ऑल राइट. सो दिस इज द फॉर्मूला व्हेन वी कैलकुलेट स्टैंडर्ड डेविएशन. दैट मीन्स व्हेन वी आर टेकिंग फ्रॉम द डेविएशन फ्रॉम एक्चुअल मीन. ओके. नाउ सेकेंड पार्ट deviations taken from assumed mean. Just a minute. Oh sorry, actually I forgot to tell that these all formulas we are studying under individual series. When we have individual series, we will apply these formulas. Okay. So standard deviation is equal to sigma of d square divided by n minus sigma d iska whole square. That's it. और देखिए इसको हम इस तरीके से लिख सकते हैं. Standard deviation is equal to sigma d square डिवाइड बाई एन. ये क्या हो गया आपका? ये तो मीन हो गया, मीन का होल स्क्वायर. तो इसको हम इस तरीके से बोल सकते हैं. ऑल राइट. सो दीज आर द फॉर्मूलाज दैट वी यूज इन द केस ऑफ इंडिविजुअल सीरीज. नाउ लेट्स टेक वन क्वेश्चन ऑन दिस. क्वेश्चन नंबर 9. द टेबल गिवन बिलो गिव द मार्क्स ऑब्टेन बाई बी कॉम स्टूडेंट्स विद रोल नंबर 1 to 10 एट एन एग्जामिनेशन. दैट मीन्स वी हैव इंडिविजुअल सीरीज, मार्क्स गिवन है आपको, रोल नंबर गिवन है. तो हमें मार्क्स की हमें वेरिएबिलिटी चेक करनी है. ऑल राइट. सो लेट्स स्टार्ट विद दिस क्वेश्चन नंबर 9. मार्क्स ही ले लेते हैं डायरेक्ट. मार्क्स गिवन आपको 43, 48, 65, 57, 31, 60, 37, 48, 78, 59. एंड हम मार्क्स को हम लेट करते हैं दैट दिस इज एक्स. ऑल राइट. अब हम देखिए कोई भी मेथड हम अप्लाई कर सकते हैं. दैट मीन्स एक्चुअल मीन और अज्यूम्ड मीन. तो अगर हम अज्यूम्ड मीन मेथड से कर लेते हैं तो वो इजी जल्दी हो जाएगा. तो अज्यूम्ड मीन में हम फॉर्म लगाएंगे ये वाला. ऑलराइट. तो सिग्मा डी, डी क्या हो जाएगा आपको यहाँ पर? देखिए वो डी कैसे निकालेंगे यहाँ पर? डी इज इक्वल टू बेसिकली हम क्या माइनस करेंगे यहाँ पर? दैट इज एक्स माइनस अज्यूम्ड मीन. एक्स माइनस अज्यूम्ड मीन बिकॉज मीन तो कैलकुलेट कर नहीं रहे यहाँ पर. ठीक है. तो यहाँ पर हम निकालेंगे डी एक्स माइनस. सपोज मैं कोई भी वैल्यू को मैं सपोज लेट कर लेता हूँ. सपोज अगर हम ये आपके पास जो डेटा है, अगर आप बताइए कि अगर मैं सोचूँ कि इसका एवरेज क्या होगा, ऑन एवरेज आप कुछ भी ले सकते हो. ठीक है. तो एक मैं एब्सोल्यूट टर्म में लेता हूँ जैसे सपोज 50. ओके. सो ताकि हम इजीली इसका डेविएशन निकाल सकें. सो फर्स्ट वुड बी 43 माइनस 50 दैट इज माइनस 7, माइनस 2, 15, 7, माइनस 19, 10, माइनस 13, माइनस 2, 28, 9. ऑलराइट. तो देखिए फॉर्मूला में देखिए हमें चाहिए सिग्मा, तो टोटल कर लेंगे इनका. ओके.
So the total would be 26. अब हमें क्या चाहिए, डी स्क्वायर भी चाहिए, तो इसी का हम स्क्वायर भी कर देंगे. सो 49 4 225 49 361 100 169 4 784 81 एंड द टोटल वुड बी 1826. नाउ पुट ऑल दिस वैल्यूज इन द फॉर्मूला. सो स्टैंडर्ड डिवीजन इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ सिग्मा डी स्क्वायर, दैट इज 1826 डिवाइडेड बाय एन. एन वुड बी दैट इज कितने स्टूडेंट्स, दैट इज 10 माइनस आपको डी दैट इज 26 डिवाइड बाई 10 इसका स्क्वायर, दैट्स इट. सो बस इसको हम निकाल लेंगे. सो 182.6 माइनस 6.76 एंड दैट वुड बी इक्वल टू 13.26, दैट्स इट. इट्स वेरी इजी. Now come to the next question. Calculate the standard deviation from the following data given below. That means now we have the discrete series. पहले हम discrete series का formula पढ़ लेते हैं. डिस्क्रीट सीरीज में देखिए, अगेन हम दो मेथड से पढ़ेंगे. फर्स्ट वन इज एक्चुअल मीन मेथड, इसमें हम कैसे करेंगे, स्टैंडर्ड डेविएशन इज इक्वल टू सिग्मा एफ एक्स स्क्वायर डिवाइडेड बाय एन, दैट्स इट. बस फ्रीक्वेंसी आ जाए आपके यहाँ पर, एंड अगेन यहाँ पर एक्स क्या होगा, दैट इज एक्स माइनस मीन, दैट्स इट. Then in the case of assumed mean method, standard deviation is equal to बस frequency आपको product लेना है, sigma f d square divided by n minus sigma f d divided by n इसका whole square, that's it. और कुछ नहीं है. So let's do question number 10. Size of items given आपको 3.5, 4.5, 5.5, 6.5, then last one is 9.5, and then we have frequency also. So simple इसको use करेंगे. Question number 10. So x क्या हो जाएगा यहाँ पर, size of the item. एफ करेंगे यहाँ पर फ्रीक्वेंसी, ऑल राइट. सो एक्स इज दैट इज 3.5, 4.5, 5.5, 6.5, 7.5, 8.5 एंड 9.5. फ्रीक्वेंसी भी गिवन है, दैट इज 3, 7, 22, 60, 85, 32 एंड 8. अब देखिए फॉर्मूला, देखिए फॉर्मूला क्या चाहिए, हमें चाहिए प्रोडक्ट ऑफ फ्रीक्वेंसी एंड डेविएशन. तो पहले तो हम डेविएशन ही निकालते हैं. डी कैसे निकालेंगे हम, यहाँ पर हम कौन सा मेथड अप्लाई कर रहे हैं, हम वही अज्यूम्ड मीन वाला कर लेते हैं, ठीक है. सो एक्स माइनस, मान लीजिए मैं लेट कर रहा हूँ सपोज मिडिल वाला वेरी कर, दैट इज 6.5. सो एक्स माइनस 6.5, राइट. सो दैट वुड बी माइनस 3, माइनस 2, माइनस 1, 0, 1, 2, 3. अब हमें लेना प्रोडक्ट ऑफ एफ एंड डी. प्रोडक्ट ऑफ एफ एंड डी, सो दैट वुड बी माइनस 9
माइनस 14, माइनस 22, 0, 85, 64, 24, and the total of sigma FD, that is 128. And now we need sigma of FD square. So FD को D से अगेन मल्टीप्लाई कर देंगे. सो दैट वुड बी, दैट इज माइनस 9 मल्टीप्लाई बाय माइनस 3, दैट इज 27, 28, 22, 0, 85, 128 एंड 72. एंड नाउ द टोटल वुड बी 362. Now just putting all these values in the formula. So standard deviation would be sigma of f d square. That value लिख देते हैं. So that would be 362. ठीक है. अच्छा यहाँ पर हमें total भी चाहिए, that is frequency का. So that is 217. So sigma f d square divided by n, that is 217 minus summation of FD, that is 128 divided by 217 का होल स्क्वायर. दैट्स इट. सो दैट वुड बी 1.668 माइनस 0.349, दैट वुड बी इक्वल टू 1.149. This is the way of calculating standard deviation under discrete series. Now the next question is on, that is when we have continuous series. Continuous series में कुछ नहीं, simple है वो भी. Formula में क्या change आएगा आपका, कुछ नहीं है. Formula में आपका यहाँ पर देखिए ये into I हो जाएगा, that's it. And I is, that is the difference between the क्लास इंटरवल, और कुछ नहीं है. ओके सो क्वेश्चन नंबर 11 इज फॉर होमवर्क. नाउ कम टू द नेक्स्ट. द नंबर ऑफ वर्कर्स एम्प्लॉयड, द मेन वेज पर मंथ एंड द स्टैंडर्ड डेविएशन इन ईच ऑफ अ फैक्ट्री आर गिवन बिलो. कैलकुलेट द मेन वेज एंड द स्टैंडर्ड डेविएशन ऑफ ऑल द वर्कर्स टेकन टूगेदर. अच्छा देखिए आपको याद होगा दैट इन द फर्स्ट चैप्टर वी हैव स्टडीड द कंसेप्ट ऑफ मेन एज वेल एज द कम्बाइंड मेन. कम्बाइंड मेन हमने पढ़ा था. सो वही कंसेप्ट यहाँ पे पढ़ रहे हैं. पहले हमने पढ़ा स्टैंडर्ड डेविएशन. नाउ देयर इज अनदर कंसेप्ट दैट इज कॉल्ड कम्बाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन. ओके कैसे करना है देखिए. यहाँ पर कुछ नहीं, देखिए मेन गिवन आपको तीनों सेक्शन का, नंबर्स गिवन है तीनों सेक्शन के, स्टैंडर्ड डेविएशन भी गिवन है. बस आपको निकालना है स्टैंडर्ड डेविएशन, कम्बाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन निकालना है. ऑल राइट. सो देखिए पहले मैं आपको बता देता हूँ उसका फॉर्मूला क्या होगा. कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन, दैट इज sigma of, suppose we have two series, so sigma of 1 and 2 निकालेंगे, combined standard deviation, under root में आएगा सब कुछ, that is n1 variance, variance का था आपका square of the standard deviation, variance of one series, then plus n2 variance of second series, then plus n1 deviation का square का फर्स्ट सीरीज, देन n2 डेविएशन स्क्वायर ऑफ द सेकेंड सीरीज डिवाइडेड बाय n1 प्लस n2. दिस इज द फॉर्मूला फॉर कंबाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन. ऑल राइट. यहाँ पर देखिए d कैसे कैलकुलेट करेंगे. यहाँ पर d इज बेसिकली हम कैलकुलेट करेंगे, दैट इज मीन माइनस कंबाइंड मीन, एंड दैट वुड बी अंडर मॉड. जैसे कि ये क्या रहेगा, D1 हो जाएगा. D2 सिमिलरली कैसा हो जाएगा आपका, मेन 2 को हम माइनस करेंगे कंबाइंड मीन से. ये सब अंडर मोड में जाते हैं. हमें जो है
यहाँ पर साइन को इग्नोर करना है। ऑल राइट, तो चलिए क्वेश्चन करते हैं, दैट इज क्वेश्चन नंबर 12। तो हमें देखिए क्या गिवन है, हमको मीन गिवन है ऑफ ईच सेक्शन, नंबर ऑफ एम्प्लॉय गिवन है, ये सॉरी सेशन सेशन डिवीजन गिवन है, एंड सेशन डिवीजन गिवन है। तो देखिए हमारा फॉर्मूला क्या होता है, देखिए अगर फॉर्मूला अगर ध्यान से देखो, हमारा था एन वन गिवन, आपको वेरियंस हमें गिवन है, स्टैंडर्ड डिवीजन गिवन है, तो उसका स्क्वायर करेंगे वेरियंस आ जाएगा। सिमिलरली फॉर एन टू भी निकलेगा, वेरियंस ऑफ सेकेंड सीरीज भी आ जाएगा आपका, ये तो हो जाएगा आपका। मेनली हमें कैलकुलेट करना है दैट इज डी, दैट इज डी वन डी टू डी थ्री। डी वन कैसे निकालेंगे, दैट इज मीन वन, ये मीन वन आएगा यहाँ पर, मीन वन माइनस कम्बाइंड मीन, देन डी टू कैसे निकालेंगे, मीन टू माइनस कम्बाइंड मीन, देन डी थ्री मीन वन मीन थ्री माइनस कम्बाइंड मीन। ऑल राइट, तो हमें डी मेनली हमें फर्स्ट कैलकुलेट करना है डी, बट इसके लिए हमें चाहिए कम्बाइंड मीन। कम्बाइंड मीन तो हमें हमारे पास है ही नहीं, तो हमें कम्बाइंड मीन निकालना पड़ेगा। सो द फर्स्ट स्टेप वुड बी दैट इज टू कैलकुलेट कम्बाइंड मीन। ऑल राइट, सो लेट्स कैलकुलेट कम्बाइंड मीन। हमारे पास तीन सेक्शन है, सो मीन वन टू थ्री, फॉर्मूला क्या हो जाएगा आपका, देखिए एन वन मीन वन प्लस एन टू मीन टू, एन थ्री मीन थ्री डिवाइडेड बाय एन वन प्लस एन टू प्लस एन थ्री। ऑल राइट, बस इसको सॉल्व करेंगे अब हम। तो देखिए एन वन कितना गिवन आपको, दैट इज़ 50, मीन वन गिवन आपको दैट इज 113, प्लस एन टू 60 मल्टीप्लाई बाय 120 प्लस 90 मल्टीप्लाई बाय 115। एन वन 50 एन टू 60 एन थ्री 90, बस इसको सॉल्व करेंगे। नाउ दैट वुड बी इक्वल टू, मीन वेजेस में निकल रहे हैं, सो हम दैट इज कम्बाइंड मीन वेजेस कहते हैं, दैट इज 116। ऑल राइट, अब हम डी बी कैलकुलेट कर लेते हैं, डी वन डी टू डी थ्री। डी वन कैसे निकालेंगे हम, मीन वन माइनस कम्बाइंड मीन दैट वुड अंडर अंडर मॉड। ओके, सो ये कितना हो जाएगा, देखिए आपको गिवन है मीन ऑफ दी सेक्शन ए दैट इज 113, कम्बाइंड मीन निकालिए दैट इज 116, अंडर मॉड दैट इज इक्वल टू 3। देन डी टू मीन टू माइनस कम्बाइंड मीन दैट इज इक्वल टू 120 माइनस 116 अंडर मोड दैट इज इक्वल टू 4। देन डी थ्री अंडर मोड मीन थ्री माइनस कम्बाइंड मीन इक्वल टू 115 माइनस 116 अंडर मोड दैट इज इक्वल टू 1। बस अब आपको सारी वैल्यूज फॉर्मूला पुट करनी है। सो कम्बाइंड स्टैंडर्ड डेविएशन अंडर रूट निकालना है, पहले करना है एन वन दैट इज 50, देन वेरियंस, वेरियंस किसका निकालेंगे हम, सॉरी वेरियंस किसका निकालेंगे, वेरियंस यहाँ पर हम स्क्वायर ऑफ द फर्स्ट स्टैंडर्ड डेविएशन। ऑल राइट, सो दैट इज इक्वल टू 60 गिवन है, देन आपका क्या रहेगा, दैट इज मीन टू सॉरी एन टू, एन टू 60 एंड स्टैंडर्ड डेविएशन सेकेंड दैट इज 7। सो 60 7 का स्क्वायर, देन 90 8 का स्क्वायर, देन एन वन एंड डी वन का स्क्वायर, सो दैट इज 3 हमने निकाला, अभी 3 का स्क्वायर, फिर 60
फोर का स्क्वायर देन प्लस में 90, ये तो 1 ही आ जाएगा आपका, एंड देन डिवाइडेड बाय 50 प्लस 60 प्लस 90। ऑल राइट, सो बस आपको इसी को इजी करके करना है, तो क्वेश्चन आपका सारा वैल्यूज आपके पास आई गई। सो दैट वुड बी 12,000 डिवाइड बाय 200, दैट इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ 60, सो दैट वुड बी इक्वल टू 7.75। दैट्स इट। ऑल राइट, आप इसके कुछ हम कंसेप्ट और पढ़ लेते हैं। जैसे देखिए हमने मेन में उन सब के हमने हमने रिलेशनशिप पढ़ा था। सपोज़ इफ़ यू हैव दी ए सिमेट्रिक डेटा, तो हमने पढ़ा था द रिलेशनशिप बिटवीन दी ज्योमेट्रिक मीन, हारमोनिक मीन, अर्थमेटिक मीन, हमने पढ़ा था, ठीक है। एज सिमिलरली यहाँ पर भी हम रिलेशनशिप पढ़ रहे हैं बिटवीन दी डिस्पर्जन। तो यहाँ पर देखिए हेडिंग लिख लेते हैं, रिलेशनशिप बिटवीन मेजर्स ऑफ डिस्पर्जन क्या होता है। क्वार्टल डिवीजन इज इक्वल टू 2/3 ऑफ स्टैंडर्ड डिवीजन एंड मेन डिवीजन इज इक्वल टू 4/5 ऑफ स्टैंडर्ड डिवीजन। याद करने का तरीका है दैट इज 2, 3, 4, 5, ठीक है। बट याद रखना है कि भी 2, 3 किस्म है, दैट इज इन द केस ऑफ क्वार्टल डिवीजन, एंड 4, 5 दैट इज इन द केस ऑफ मेन डिवीजन। ओके, देखिए हम यहाँ क्या पढ़ रहे हैं, दैट मीन्स व्हेन वी हैव द ए सिमेट्रिक डेटा। ए सिमेट्रिक डेटा क्या होता है, व्हेन देयर इज दैट मीन्स वेयर द मीन मोड मीडियन ऑल ऑफ देम आर अनइक्वल, दैट इज कॉल्ड ए सिमेट्रिक डेटा। ए सिमेट्रिक डेटा, सो इन दिस केस जो डिस्ट्रीब्यूशन होगा हमारा आइटम्स का वो किसके होगा, दैट इज इन टर्म्स ऑफ मीन एंड द स्टैंडर्ड डेविएशन, मीन एंड द स्टैंडर्ड डेविएशन। सो जब हम रिलेशनशिप डिफाइन करते हैं बिटवीन दी मेजर्स, तो वहाँ पर कंक्लूजन क्या आता है, दैट इज क्वार्टल डिवीजन दैट इज इक्वल टू 2/3 ऑफ स्टैंडर्ड डिवीजन एंड मेन डिवीजन इज इक्वल टू 4/5 ऑफ स्टैंडर्ड डिवीजन। इसको हम दूसरे तरीके से लिख सकते हैं, जैसे देखिए आपको दैट इज ऐसा भी गिवन होता है इक्वल टू 0.6745 ऑफ स्टैंडर्ड डिवीजन, एंड मेन डिवीजन कैसे गिवन होता है, दैट इज इक्वल टू 0.7979 ऑफ स्टैंडर्ड डिवीजन। ऑल राइट, तो देखिए क्वेश्चन करते हैं, दैट इज क्वेश्चन नंबर 13। द मीन एंड द स्टैंडर्ड डिवीजन ऑफ ए नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन आर 60 एंड ₹5 रिस्पेक्टिवली। देखिए नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, इसके लिए एक होता है मतलब जैसे देखिए मैंने आपको दो टाइप के आपको डिस्ट्रीब्यूशन बताया, दैट इज एसिमेट्रिक एंड दी सिमेट्रिक। तो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन का दैट इज नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन क्या होता है, स्लाइटली बेसिकली वो टूवर्ड्स होता है किसके, टूवर्ड्स होता है सिमेट्रिक के, बट वो एग्जैक्ट सिमेट्रिक नहीं होता, ठीक है। सो इस केस में देखिए हमें क्या गिवन है, हमको मेन गिवन है एंड स्टैंडर्ड डिवीजन गिवन है, ठीक है। तो अब हमने निकालना इंटर क्वार्टल रेंज एंड द मीन डिवीजन ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन। सो देखिए कैसे सोल्व करेंगे इसको, क्वेश्चन नंबर 13 आपको देखिए गिवन क्या क्या है, दैट इज मीन इक्वल टू 16 एंड स्टैंडर्ड डिवीजन इज इक्वल टू 5, ठीक है। एंड वी नीड टू फाइंड आउट इंटर क्वार्टल रेंज एंड द मीन मीन डिवीजन। हमें निकालना है इंटर क्वार्टल रेंज एंड मीन डिवीजन, हमें ये निकालना है। ऑलराइट, सो अब देखिए नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है तो इस केस में हमें ये रेशियो तो डिवाइड करना पड़ेगा, इसके बिना तो कर ही नहीं सकते। तो हमें क्या गिवन है, मीन एंड
ये गिवन दैट इज स्टैंडर्ड डेविएशन। तो कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर अगर हम क्यू डी निकालें, सो क्यू डी कैसे निकलेगा, दैट इज़ हमारा आ जाएगा दैट इज 0.6745 मल्टीप्लाई बाय 5 एंड दैट वुड बी इक्विवेलेंट टू 3.3725। ऑल राइट, ये मैंने क्यों निकाला, बिकॉज हमें क्या निकालना है, इंटर क्वार्टर रेंज, एंड इंटर क्वार्टर रेंज का फॉर्मूला क्या, दैट इज़ Q3 - Q1 एंड क्वार्टर डिवीजन का फॉर्मूला क्या, दैट इज़ Q3 - Q1 डिवाइडेड बाई 2, आराम से निकलेगा। अब देखिए यहाँ पर ये क्या होगा, दैट इज़ Q3 - Q1 इंटर क्वार्टर रेंज दैट इज़ इक्वल टू 3.3725। बस अब टू पे दे देंगे तो वहाँ पर क्या आ जाएगा, Q3 - Q1 इज़ इक्वल टू 6.745 एंड दैट इज़ ये क्या आपका इंटर क्वार्टर रेंज। ऑल राइट, अब हमें क्या निकालना है, दैट इज़ मेन डेविएशन। सो मेन डेविएशन क्या निकालना है, सिर्फ डायरेक्ट फॉर्मूला ही पुट अप कर दूँ, ये वाला दैट इज़ मेन डेविएशन इक्वल टू 0.7979 मल्टीप्लाई बाय 5 दैट इज इक्वल टू 0.39895। इसको 4 भी ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, बिकॉज 4/5 कर सकते हो तो 4 भी आ जाएगा आपका। ओके, सो दिस इज इंटर क्वार्टर रेंज एंड दिस इज मेन डेविएशन। नाउ कम टू द नेक्स्ट, फॉर अ नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन विद मीन 50 एम नहीं आ रही है, कुछ एम नहीं आएगा, ओनली 50 एंड स्टैंडर्ड डेविएशन आपको 15। नाउ वी टू फाइंड आउट Q1 एंड Q3 निकालने हैं। सो हमें गिवन है मीन एंड स्टैंडर्ड डेविएशन, मीन गिवन है आपको 50 एंड स्टैंडर्ड डेविएशन गिवन आपको 15। हमें निकालना है Q1 एंड Q3, ये दोनों निकालना है हमें। ऑल राइट, सो वही सेम स्टेप फॉलो करेंगे, हमें क्वार्टाइल डेविएशन तो निकालना ही है, उस तरफ पूछना ही हमें। सो क्वार्टाइल डेविएशन इज इक्वल टू 0.6745 ऑफ स्टैंडर्ड डेविएशन 0.6745 इंटू 15 दैट इज इक्वल टू 10.1175। ऑल राइट, एंड इंटर क्वार्टल रेंज दैट इज इक्वल टू Q3 - Q1 इक्वल टू 2 मल्टीप्लाई बाय 10.1175। कंसेप्ट तो समझ आ गया होगा मैंने ऐसा क्यों करा, 20.235। ऑल राइट, इसको आप ऐसे 20 भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं। ओके, सो हमारे पास Q3 - Q1 की वैल्यू तो आ गई। अब यहाँ पर एक छोटा सा कंसेप्ट और है, आपको मैंने लास्ट वीडियो लेक्चर में बताया था कि जो मीडियन है वो बेसिकली डिवाइड करता है टू पार्ट में डेटा को, बट क्वार्टर डिवीजन क्या करता है, इसको 4 पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, 4 पार्ट में डिवाइड करता है इसको बेसिकली। ठीक है, तो मीडियन क्या करता है, आपको बेसिकली जो डिफरेंस होता है दैट इज बिटवीन दी Q1 एंड दी Q3 वो इक्वल होता है। तो वहाँ पर मैंने आपको एक कंसेप्ट बताया था कि इसको हम इस तरीके से भी ले सकते हैं, दैट इज़ Q3 - Q2 Q2 क्या, दैट इज़ यहाँ पर मीडियन इक्वल टू मीडियन माइनस Q1। ये फॉर्मूला भी आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। बिकॉज हमें मीडियन तक पहुँचना है तो करना तो पड़ेगा। ठीक है, हमें सॉरी Q3 और Q1 निकालना है। तो सो अब देखिए यहाँ पर कैसे निकालें, इसको हम किस तरीके से सीखते हैं, यहाँ पर ये बन जाएगा दैट इज़
अच्छा नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन गिवन है। देखिए यहाँ पर ये क्या है नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में, एंड अभी मैंने कहा था दैट नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन इज इक्विवेलेंट टू एसिमेट्रिक डेटा, ठीक है, वेयर द मीन मॉड एंड मीडियन ऑल ऑफ देम आर इक्वल, ऑल ऑफ देम आर इक्वल। सो इस केस में देखिए आपको मीन गिवन है दैट इज़ 50, तो मीडियन 50 मिल जाएगा यहाँ पर, सो दैट इज़ क्यू थ्री माइनस 50 इज इक्वल टू 50 माइनस क्यू वन, सो क्यू थ्री प्लस क्यू वन इज इक्वल टू 100, ठीक है। सो यहाँ पर देखिए ये बन गया आपकी फर्स्ट इक्वेशन एंड ये बन गया आपकी सेकेंड इक्वेशन। मैं फिर से लिख देता हूँ यहाँ पर क्यू थ्री प्लस क्यू वन दैट इज इक्वल टू 100, क्यू थ्री माइनस क्यू वन इक्वल टू 20। बस को सॉर्ट कर देते हैं, ये कैंसिल हो गया, सो क्यू थ्री कितना आ जाएगा दैट इज़ इक्वल टू 60, क्यू थ्री इज इक्वल टू 60 एंड क्यू वन वुड बी 20, दैट्स इट, वैल्यू आपके पास आ गई 60 एंड 20। So this is the whole concept of a standard deviation. Now we have left only two topic. And वैसे देखिए इसके बाद तो हम आप बस सिर्फ एक ही जो है टाइप रह जाता है दैट इज़ कॉल्ड लॉरेंस कर्व। तो हम क्या करते हैं फर्स्ट वी फिनिश लॉरेंस कर्व एंड देन इन द नेक्स्ट लेक्चर वीडियो वी विल डू सम एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन ऑफ दिस चैप्टर, ऑल राइट। सो पहले कंसेप्ट समझ लेते हैं वट इज़ दी लॉरेंस कर्व। बेसिकली दिस इज नॉट एन इम्पोर्टेंट कंसेप्ट फ्रॉम द एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, बट थोड़ा समझ लेना, इट टेक्स ओनली हार्डली 2 मिनट्स टू अंडरस्टैंड दिस कंसेप्ट। सो वट इज लॉरेंस कर्व? बेसिकली दी हु इन्वेंटेड दिस थियोरी, तो लॉरेंस कर्व बेसिकली जब यूज़ होता था फर्स्ट टाइम that is to define the relationship between the wealth and the income. इसमें basically होता है क्या है, देखिए इसमें calculation बहुत ईजी होती है and it's very to take the decision. होता क्या है इसमें, let's make a graph. एक हम यहाँ पर एक line of distribution बनाते हैं that is at 45 degree. This is called line of distribution. ऑफ इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन, ऑल राइट। अब होता क्या है कि मान लीजिए सपोज आपके पास कोई भी अगर दो डेटा आपके पास वो सीरीज ए एंड सीरीज बी, तो इसका आपका जो डेटा आएगा वो आपका जब पुट करोगे तो आपकी वैल्यू इस तरह से आएगी, ऑल राइट। एंड सपोज यू हैव सीरीज बी ऑल्सो, तो आपका डेटा इस तरह से आएगा, ठीक है। Now suppose this is the data A and this is the data B, series A, series B. Now you have to opt which series is more consistent or which series is much better. So in this case हमको कैसे डिसीजन लेना है, कैसे लेना है कौन सा सीरीज जो है लाइन ऑफ डिस्ट्रीब्यूशन के ज़्यादा क्लोज है। सो कौन सा सीरीज क्लोज है, दैट इज सीरीज A, दैट्स इट। क्यों? बिकॉज दिस इज लाइन ऑफ इक्वल डिस्ट्रीब्यूशन का दैट इज कॉल्ड, मैंने आपको जैसे स्टैंडर्ड डेविएशन बताया है एक्स माइनस मीन, यहाँ पर वो ये कि आपका एक्स हो गया माइनस मीन जो आपका मीन आया, ठीक है। तो इनके बीच में जो डिफरेंस जितना मिनिमम होगा दैट मीन्स देर इज लेस वेरिएबिलिटी, ओके। सो दिस इज द कंसेप्ट ऑफ लॉरेंस का, दैट्स इट। एंड इन द नेक्स्ट वीडियो लेक्चर वी विल डू some more application based question from this chapter. Thank you.